Do you feel the vibes? अस्सलाम वालेकुम गाइस, दोस्तों कैसे हैं? उम्मीद है खैरियत से होंगे आप लोग। दोस्तों, आज एक बुरा दिन है। ये सुबह सुबह उठ के आए तो ये मेरा रेड आई का जो हैंड टैम बच्चा कर रहा था वो मुझे मरा मिला है। इसकी तबीयत ख़राब थी, कुछ दिन से बीमार था, मोशन वगैरह थे इसको। 2 दिन से इसको मैं दवाई दे रहा था। रात को काफ़ी हद तक बेटर हो गया था ये, लेकिन आज इसकी सुबह ही मैं आया हूँ तो ये मुझे केज में मरा मिला है। काफ़ी दुख सा हो रहा है, अफसोस सा फील हो रहा है, क्योंकि बड़ा प्यारा बच्चा था, अच्छा फ्लाई भी कर रहा था, हैंड टाइम हाथ पर आ भी बड़ा प्यारा रहा था। तो अब इसका काफ़ी मुझे अफसोस सा हो रहा। मोशन थे इसको हल्के से, और ये अब मेडिसिन वगैरह भी देता रहा हूँ इसको मैं, लेकिन शायद अल्लाह पाक ने इसको इतनी ज़िंदगी दी थी। थोड़ा सा मुझे अपने को भी गिल्टी फील हो रहा है कि शायद मैंने इसकी केयर नहीं सही तरीके से की, इस वजह से ये मर गया। आज काफ़ी उदास सा हो गया मैं। इसको सुबह सुबह ही मैं के उठ के आया तो मैं कहा चल बर्ड्स को दाना डाला जाए। तो इसको जब मैंने केज खोला, मैं किसकी आवाज़ ही नहीं आ रही आज यार। केज खोला तो अंदर बेचारा ये मुझे मरा हुआ मिला। काफ़ी मुझे अजीब सा फील हो रहा है, दुख सा लग रहा है आज। गाइस, तो बर्ड्स को थोड़ी केयर किया करें आप लोग भी, क्योंकि हल्के इमोशन भी हों तो इग्नोर मत करें। मैंने भी शुरू में इसको थोड़ा सा इग्नोर किया, मैं कहा इमोशंस ठीक हो जाएंगे। फिर बाद में मेडिसिन शुरू की हैं जब इसकी तबीयत ज़्यादा ख़राब हुई है। तो शायद मैं उसी टाइम इसको क्योर करता तो इसकी तबीयत ठीक हो जाती है, बच जाता। तो प्लीज़ अपने बर्ड्स का थोड़ा सा ध्यान रखा करें, डेली बेसिस पे चेक कर लिया करें। हल्का फुल्के भी चीज़ को भी इग्नोर मत करें। अभी देख लें हल्के फुल्के का नतीजा मेरे साथ क्या हुआ है। आज काफ़ी सैड सा दिन हो गया यार, सुबह सुबह ही। अब और कोई काम करने का दिल ही नहीं कर रहा कि कोई और काम किया जाए। चले, अल्लाह पाक ने शायद यही नसीबों में था इसके कि इसकी ज़िंदगी इतनी सी है। चलो, ओके गाइस, फिर नेक्स्ट वीडियोज़ में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।